अरे क्या समझते हैं, सफलता कोई मैगी है जो आपको 2 मिनट में बन के तैयार हो जाएगा या 2 मिनट में आप सफल हो जाइए? अरे भाई, अगर आपको सफल होना है तो आपको बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा, आपको बहुत ज्यादा हार्डवर्क करना पड़ेगा, आपको बहुत संघर्ष करना पड़ेगा, आपको कितने रात को दिन में बदलना पड़ेगा, तब जाके आप सफल होइएगा। सफलता को मैगी की तरह मत समझिए कि हाँ किसी चीज को सोचे और उसमें सफल हो जाए। अगर आपको सफल होना है तो अपना 100% दीजिए, तब जाके आप सफल होइएगा।